नमस्कार दोस्तों, आज हम आए हैं राजस्थान के प्रसिद्ध भरतपुर पक्षी अभयारण्य में, जिसे आज पूरी दुनिया केवलादेव घना नेशनल पार्क के नाम से जानती है। यह अभयारण्य भारत के सबसे पुराने और सबसे प्रसिद्ध पक्षी अभयारण्यों में से एक है और इसे यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी मिला हुआ है। हर साल सर्दियों के मौसम में यह जगह हजारों किलोमीटर दूर से आने वाले प्रवासी पक्षियों का घर बन जाती है। साइबेरिया, रूस और मध्य एशिया से पक्षी यहाँ सुरक्षित माहौल और भोजन की तलाश में आते हैं।